नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको खांसी की दवा बनाना सिखाएंगे। जो चीज़ हमने ली है वो सबकी रसोई में आसानी से उपलब्ध होंगी। सबसे पहले हम क्या लेना है, काली मिर्च लेनी है, उसके बाद लौंग लेनी है और उसके बाद अदरक लेना है। आज हम इन चीज़ों का मिश्रण से आपको खांसी की दवा बनाना सिखाएंगे। चाहे कितनी भी पुरानी खांसी हो, इस मिश्रण के लेने से आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये विधि कैसे शुरू करेंगे, सबसे पहले हमें काली मिर्च और लौंग को कूटना है। हमें कम से कम 10 से 15 काली मिर्च चाहिए। उसके बाद हमें 10 से 15 ही लौंग चाहिए। ये ज़रूर ध्यान रखें, जो लौंग हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसके ऊपर ये डोटी ज़रूर होनी चाहिए। तो इसको अच्छी तरह से कूटें। तरह कूटने के बाद इसको एक बर्तन में निकाल लें। अब जो हमने अदरक लिया था उसको अच्छी तरह से धोए, काट के रखें, जिसके इस्तेमाल से आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसको कद्दूकस से, बारीक कद्दूकस करें। कद्दूकस करने के बाद इसको एक सूती कपड़ा लें। जो अदरक हमने कद्दूकस किया है उसको इस कपड़े में रखें और उसका रस निकालें। उसके बाद आपको शहद लेना है। शहद का सिरप आपको 1 ही चम्मच लेना है। ये अवश्य ध्यान रखें, शहद देसी शहद का ही इस्तेमाल करें। और जो काली मिर्च और लौंग का मिश्रण है वो भी इसमें मिला देंगे। और इसको मिक्स करें। बनने के बाद यह मिश्रण कुछ ऐसा तैयार होगा। अगर आपको अधिक खांसी है तो इसका सेवन सुबह और शाम को करें। अगर कम है
तो शाम को सोते वक्त ही इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि ये बहुत ही गर्म होती है, जिससे आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। अगर किसी बच्चे को खांसी जुकाम है तो उसको आधा चम्मच ही देना